आ रहा है काला। इसको उतर एक बार आपको डाल के दिखा दें। पहनाया था इस बार, पता नहीं क्या सेफ्टी बेल्ट? हाँ पूरा ये सब कुछ बनाया था। सिविल डिफेंस जमशेदपुर और जिला प्रशासन और सिविल डिफेंस के द्वारा। और इसमें तत्पर है आप लोगों का सहयोग। सुरक्षित ढंग से उसे लेके नीचे आ जा रहा है। आप देखेंगे कि लड़की को जरा सा भी और इस तरह हमारे वॉलंटियर ने लड़के को नीचे उतार लिया है। अब इसे एम्बुलेंस के माध्यम से नजदीकी अस्पताल में भेजा जाएगा। आप लोगों को यह सूचित करते हुए हर सुराय की सारी लड़की हॉस्पिटल ले जाकर है।